गरिमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर। पुष्कर में मोहिनी एकादशी के विशेष महत्व के चलते देश भर में हजारों श्रद्धालुओं आस्था का दामन थामे पुष्कर पहुंचे। तीर्थ नगरी पुष्कर में मोहिनी एकादशी के विशेष महत्व के चलते देश भर में हजारों श्रद्धालुओं आस्था का दामन थाम पुष्कर पहुंचे। पवित्र वैशाख माह की मोहिनी एकादशी पर गुरुवार को शुरू हुए वैशाख माह के पंच तीर्थ महास्नान पर हजारों श्रद्धालुओं ने पुष्कर के पवित्र सरोवर में आस्था की डुबकी लगाई। मेरे पिताजी का पिंडदान करवाने तो बंगाली पंडित जी हैं, उन्होंने करवाया। बहुत शांति मिली। हम आए इसी कारण। मेरे जो दादाजी हैं उनकी भी पिंडदान यहीं से हुई है। मेरे पिताजी की भी पिंडदान, उनकी भी इच्छा थी कि मेरी भी जब कभी भी उनका वो चले जाएं तो उनकी भी पिंडदान यहीं से हो जहाँ उनके पिताजी से हुई थी। तो यहाँ पे आके जब उन्होंने किया तो एक शांति से मिली है। ऐसा लगा कि नहीं, चलिए जो 2 साल हमने जो सहा है ये सब खत्म होने वाला है और मेरे पिताजी शायद परलोक सुधारेंगे और देखते हैं फिर क्या होता है। लेकिन यहाँ के बहुत ज़्यादा ही शांति मिलती है और जो माहौल यहाँ पे है, मंदिर घाट, इनके व्यवहार सब बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा। आप पीढ़ी को क्या संदेश देना? यही संदेश देना चाहते हैं कि जो जैसा करना चाहे सबको वो करना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ एक होता है स्पिरिचुअल वाली चीज़ होती है। आयोजित होने वाली कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर एडीएम सिटी भावना अग्रवाल ने पुलिस उप अधीक्षक और थाना अधिकारियों की बैठक ली। अजमेर में आयोजित होने वाली कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर एडीएम सिटी भावना अग्रवाल ने पुलिस उप अधीक्षक को थानों के और थाने अधिकारियों की ली बैठक। 3 दिवसीय परीक्षा के दौरान कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए दिए गए निर्देश। अगर उसको उसमें सीवी ड्राइव में है होगा ना गलत तो चल भी सकता है, बाई डिफॉल्ट भी चल सकता है। इसलिए गड़बड़ है नाचने लग जाता है, रुक जाता है, थोड़ा मोमेंटम नहीं होता। 3 आदमी एक बार एग्जाम तो आपके आफत मेला हो तो पुलिस के आफत, बिजली का इशू तो पुलिस के आफत, पानी का इशू तो पुलिस के आफत और बाकी सारे मौके पुलिस वाले पहले और उनके पास कुछ सामान तो चले क्या अगर मीटिंग्स हो जाए वो बहुत अच्छी है। तो आपने जैसे आज बताया ना, अगर अपन पहले इनकी मीटिंग कर लेते हैं, यहाँ बुला के आप लोगों से मिलवा देते, ये डीटीओ ये आरटीओ है, अब आप बताओ क्या व्यवस्था करोगे ना बस स्टैंड, तो वो पाबंद हो जाता है। तो वो जो टाइमिंग्स उन्होंने आइडेंटिफाई करवाए स्पेशल माता जी मंदिर पे एक जस्ट बस स्टैंड के सामने माता जी मंदिर पे तो एक टेंट का ही करना अपने को, ताकि बच्चे भी को धूप में रहते फिर भी एक बार अपनी तरफ से और अपने रिमाइंड माता जी मंदिर। हाँ बिल्कुल, आप ब्लैक्सा वाले रेफरेंस आप दे सकते हो। सिटी लॉ के हिसाब से भी भाई शहर के अंदर नहीं जहाँ जहाँ एग्जाम है केंद्रों में बिजली ना जाए। हाँ मैम जी। ज़िले में कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 13 तारीख से 16 मई तक रहेगी और अजमेर शहर के अलावा किशनगढ़ और ब्यावर में ये परीक्षा आयोजित होगी। इसके लिए कलेक्टर साहब के निर्देशन में मीटिंग हो चुकी है, कलेक्टर साहब एसपी साहब के निर्देशन में, और जो भी व्यवस्थाएं की जानी हैं हर लेवल पर वो व्यवस्थाएं माकूल की जा चुकी हैं। उसके संबंध में भी आज जो दिशा निर्देश और दिए जाने थे वो दिए जा चुके हैं। इसमें डीटीओ आरटीओ साहब का भी रोल रहेगा, बहुत कंजेशन रहेगा, पानी की भी व्यवस्था हम करवाएंगे जहाँ जहाँ ज़रूरत होगी, और टेंट के लिए भी मुझे कुछ एसएचओ साहिबान ने बताया कि टेंट और पानी की व्यवस्था कुछ आइडेंटिफाइड पॉइंट्स पे करवानी होगी तो वो हम करवाएंगे, और कहीं ओवरलोडिंग ना हो इसके लिए डीटीओ आरटीओ साहब से मैं खुद भी चर्चा कर लूँगी। वैसे उनको निर्देशित किया जा चुका है ऑलरेडी। तो इसके लिए हम पूरी माकूल व्यवस्था करेंगे कि जो भी परीक्षार्थी आएँ वो बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से, सहज तरीके से इस गर्मी के माहौल में अपनी परीक्षा देकर जाएँ और आराम से तसल्ली से शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती के अजमेर आगमन पर भव्य शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती के अजमेर आगमन पर भव्य शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। शोभा यात्रा मदार गेट श्याम बाबा मंदिर से प्रारंभ हुई, जो शहर के मुख्य मार्गों से होते हुए जवाहरलाल रंगमंच पर पहुंची। जवाहरलाल रंगमंच पर धर्म सभा का आयोजन किया गया। आवश्यकता है कि तत्वतः हमारा मौलिक स्वरूप सच्चिदानंद ही सिद्ध है।
शासन तंत्र के भरोसे मत रहिए, अपने क्षेत्र की समस्या की सूची बनाइए। 80% समस्या का समाधान आपस में तालमेल बैठा करके 1 रुपया 1 घंटा एक परिवार से उसका निकाल करके कीजिए। मठ मंदिर को दुर्ग या केंद्र बनाइए। अच्छा परमाम परिभावयामि कोमलं कूजयन् वेणुं श्यामलोऽयं कुमारकः वेदवेद्यं परं ब्रह्म भासतां हृदये मम कूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविता शाखां वन्दे वाल्मीकिकोकिलम् निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः प्रणादपि सुनीचेन तरोरपि। श्री श्रीनाथ जी की बगीची शास्त्री कॉलोनी में अग्नि तपस्वी 108 महत्व योगी देवता के पुजारी योगी गोवर्धन नाथ महाराज द्वारा भीषण गर्मी में 11 मई से 11 जून तक 31 दिवसीय नवी अग्नि तपस्या 15 प्रज्वलित ध्वनियों के बीच प्रतिदिन जब तक की शुरुआत आज से की गई। सोमनाथ महादेव श्रीनाथ जी की बगीची शास्त्री कॉलोनी में अग्नि तपस्वी 108 महत्व योगी देवता के पुजारी योगी गोवर्धन नाथ महाराज द्वारा भीषण गर्मी में 11 मई से 11 जून तक 31 दिवसीय नवी अग्नि तपस्या 15 प्रज्वलित ध्वनियों के बीच प्रतिदिन जब तक की शुरुआत आज से की जा रही है। 11 दिवसीय 9वीं अग्नि तपस्या आज से होगी प्रारंभ। रोड पे आज 15 अग्नि कुंडों के बीच में हमारे यहाँ के महंत योगी शंभुनाथ जी के शिष्य योगी गोवर्धन नाथ जी आप यहाँ पर अग्नि तपस्या में विराजमान हुए हैं। यह तपस्या 31 दिन के लिए चलेगी और दिन में जिस समय सूरज पूरी लालमा पे होगा, पूरी उष्मा देता होगा, उस समय आप 12 बजे से लेकर के और 3 बजे तक आप विराजमान रहेंगे। और आज से लेकर के यह तप शुरू हुआ है। आज संतों द्वारा उनको यहाँ पर ये जितने भी अग्निकुंड है उनको प्रज्वलित करवा करके और आपको विराजमान किया गया है। आज यह 3 बजे से लेकर के 12 बजे तक आप यहाँ पर रहेंगे और जैसे भी एक दिन निकलेगा, एक इसमें जैसे आज 11 कंडे इसमें डाले गए थे, फिर एक दिन में 12, फिर 13, फिर 14, फिर 15, ऐसे 31 दिन तक 42 कंडों का जो यह अग्निकुंड जो है जलेंगे, प्रज्वलित होंगे और उसके बीच में बैठ करके आप यह तपस्या कर रहे हैं। इस महाराज जी का क्या नाम है? गुरु गोवर्धन नाथ जी हैं। आपका ये कहना है कि ये जो तप हो रहा है और इसमें अग्निकुंड में गाय का गोबर, गाय का घी और कई औषधियाँ इसमें डाली गई है जिससे वातावरण साफ होए और अपने देश पर खुशहाली होवे और कहीं पर भी जो अप्राकृतिक तत्व है वो नष्ट होए। इस प्रकार का सोच रख करके यह जो हवन या यज्ञ ऐसा माना जाए शुरू किया गया है। और ऐसा कहना है कि योगी जब तक कोई तप नहीं करता तब तक उसमें शक्तियाँ नहीं आती है। वाकई जो हम देख रहे हैं आप में शक्तियाँ आ रही है और उसी हिसाब से आप जो है ये तप कर रहे हैं। आज परिक्रमा भी कर रहे हैं। आज सुबह जैसे ही ये तप शुरू हुआ, कम से कम यहाँ पर 200-250 मतलब लोग थे जिसमें महिलाएं, बच्चे, मर्द सब जने थे। सब जनों ने परिक्रमा लगाई है और ये नियमित हर रोज़ इसी प्रकार के ये कार्यक्रम होगा और 31 दिन यह रहेगा। कितने बजे से कितने तक रहेगा? 12 बजे से लेकर के 3:15 बजे तक यह कार्यक्रम रहेगा। तुलसी सोनी यहाँ के समिति का अध्यक्ष। आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ जिला अजमेर की ओर से शुक्रवार को बढ़ती गर्मी के मद्देनजर अजमेर जिला कलेक्टर अंशदीप को ज्ञापन सौंपा। आंगनबाड़ी के बच्चों का अवकाश घोषित करने की मांग की गई।
राजस्व मंडल में न्यायिक कोटे व अधिवक्ता कोटे की संख्या बढ़ाने के लिए लंबे समय से चली आ रही मांग के चलते 2 दिवसीय सांकेतिक हड़ताल शुक्रवार से शुरू। राज्य सरकार द्वारा किए जा रहे आरएस कोटे में नियुक्ति के विरोध में 2 दिवसीय सांकेतिक हड़ताल। राजस्व मंडल में अधिवक्ताओं ने मुख्यमंत्री के नाम सौंपा ज्ञापन। राजस्व मंडल में न्यायिक कोटे की और एडवोकेट कोटे की सदस्यों की संख्या बढ़ाने के लिए हमारी ये लंबे समय से मांग चली आ रही है, लेकिन राज्य सरकार ने हमारी मांग को अभी तक गौर नहीं किया। इसी दरमियान राज्य सरकार जो है राजस्व मंडल में आरएस कोटे के कुछ सदस्यों की नियुक्ति करने जा रही थी। तो हमारी मांग ये रही है कि पहले जो है हमारे वकील कोटे से और न्यायिक कोटे से सदस्यों की संख्या बढ़ाई जाए। इसी मांग को लेकर हमने पहले भी ज्ञापन जो है मुख्यमंत्री महोदय को, रेवेन्यू मिनिस्टर को, चीफ सेक्रेटरी को दिया, लेकिन हमारी मांग को अभी तक गौर नहीं किया गया। तो आज हमने वापस जो है ज्ञापन मुख्यमंत्री जी महोदय को दिया है और न्यायिक कार्य को, इसके विरोध में न्यायिक कार्य का बहिष्कार भी रखा गया है। और अगर सरकार ने हमारी मांग को नहीं मानी और हमारी मांग पर गौर नहीं किया तो हम इस आंदोलन को जो है अन्य बारों में भी संपर्क करके आगे बढ़ाएंगे। हमारी मांग है कि राज्य सरकार तुरंत प्रभाव से वकील कोटे के सदस्यों की संख्या तुरंत प्रभाव से बढ़ाए। अभी तो सांकेतिक है, 2 दिन की है, उसके बाद में जो रूपरेखा तैयार करेंगे, उसके बाद में निर्णय लेंगे, उसके बाद आगे कार्रवाई करेंगे। किसी प्रकार का काम नहीं हो रहा आज बिल्कुल काम नहीं है। आपका नाम? मैं पुष्पेंद्र सिंह नरूका, अध्यक्ष राजस्थान रेवेन्यू बार एसोसिएशन अजमेर। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल की खुली पोल। इलाज के लिए अस्पताल आने वाले मरीजों की क्या स्थिति होती है, इसका अंदाजा अस्पताल की व्यवस्थाओं को देखकर लगाया जा। जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय की व्यवस्थाओं की खुली पोल। इलाज के लिए अस्पताल आने वाले मरीजों की क्या स्थिति होती है, इसका अंदाजा अस्पताल व्यवस्थाओं को देखकर लगाया जा सकता है। जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय के केंद्रीय प्रयोगशाला में और बाहर इस पानी से मरीजों को गुजर कर आना पड़ रहा है। इस अस्पताल के हालात ये हैं कि मरीज और तीमारदार अस्पताल में भरे पानी से परेशान है। इन हालातों में अस्पतालों में इलाज के लिए आने वाले मरीजों को खासी परेशानियां का सामना करना पड़ रहा है। पानी की समस्या को लेकर कोटड़ा स्थित बेरवा बस्ती के क्षेत्रवासियों ने किया प्रदर्शन। कोटड़ा स्थित बेरवा बस्ती में पानी की समस्या को लेकर क्षेत्रवासियों ने किया प्रदर्शन। क्षेत्रवासियों का कहना है कि पिछले 8 दिन से वार्ड क्षेत्र में पानी नहीं आने के कारण जलदाय विभाग में अधिकारी से मिलने पहुंचे। 11 बजे तक किसी अधिकारी का पता नहीं। क्षेत्रवासी ने कहा जब तक अधिकारी नहीं आएंगे तब तक हम भी यही सर बेरवा बस्ती कोटड़े से आए हम। आज से हम 5 साल पहले भी हम यहाँ पर धरना देने के लिए आए थे, तो हमने अधिकारी ने हमारी कोई सुनाई नहीं करी। आज हम फिर परेशानी होके, जल पानी बिल्कुल नहीं है, टैंकर 8 दिन भी नहीं चलता है और 4 दिन के अंदर फिर 300 रुपये टैंकर मंगाते हैं। हम गरीब आदमी हैं, ना सीवलेंट डली थी, उसका भी बिल जुड़ का आता है, तो पानी भी नहीं देते। इसलिए आप अधिकारी से मिलने के लिए आए हैं। खेतों हमारे अधिकारी नहीं मिले हमारे को। अधिकारी जब से नहीं आएंगे जब तक हम धरना इधर ही देंगे। क्या टाइम हो रहा है? ये 11 बज रही है, फिर भी अधिकारी नहीं आ रहे। सर मेरा नाम भगवती देवी है, कोटड़े से। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी। यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।